हमारा आज का वर्ड ऑफ द डे इंडियन क्रिकेट टीम से प्रेरित है। आइए जानते हैं उस वर्ड के बारे में। हिकअप। हिकअप की हिंदी मीनिंग है गड़बड़ी। इसे इंग्लिश में नाउन और हिंदी में संज्ञा की तरह यूज़ किया जाता है। अब आइए जानते हैं हिकअप की इंग्लिश मीनिंग क्या है। अ टेम्पररी और माइनर प्रॉब्लम और सेटबैक। इसके सिनोनिम्स यानी समानार्थी शब्द हैं ग्लिच, हिच, सेटबैक, डिसअपॉइंटमेंट, अपसेट। और इसके एंटोनिम्स यानी विपरीत शब्द हैं गेन, बेनिफिट, एडवांटेज। अब आइए जानते हैं हिकअप का यूज़ सेंटेंस में कैसे करेंगे। आफ्टर अ फ्यू हिकअप्स, इंडिया won द सीरीज डिसाइडिंग मैच अगेंस्ट वेस्ट इंडीज इन कटक बाय 4 विकेट्स। कुछ गड़बड़ियों के बाद भारत ने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ कटक में 4 विकेटों से सीरीज निर्णायक मैच जीत लिया। आप क्या क्या हिकअप का सामना करते हैं, जल्दी से हमें कमेंट्स में बताइए और साथ ही हिंद खोज को सब्सक्राइब करना ना भूलें।